सो अस्सलाम वालेकुम गाइस आप लोग देख रहे हो खान ट्रेवलर। मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ नेचर ऑफ पाकिस्तान इन द ब्यूटी ऑफ बाडवान विलेज। तो चलो गाइस आप लोग मेरे साथ देखते रहिए और जितना हो सके मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन भी जरूर प्रेस कीजिए ताकि मेरा जितनी भी आने वाली इंटरेस्टिंग व्लॉग होगी तो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचती रहेगी। तो गाइस जैसा कि आप लोगों को पता है कि फ्लड के बाद मैंने कोई अच्छा सा व्लॉग नहीं बनाया था। इसका रीज़न क्या था? इसका रीज़न मैं भी थोड़ा मसरूफ था, कॉलेज भी जाता था और इसके बाद जो मसरूफियात खत्म हो गई मेरे, सबसे पहले मैंने बाडवान का विजिट किया। बाडवान का विजिट इसलिए किया कि गाइस आप लोग मेरे साथ देख सकते हो कि ये जो है ना बड़खेला का जो एरिया सबसे इफेक्टेड हुआ था फ्लड से तो वो था बाडवान। और बड़खेला में फ्लड से जो है ना मकानों का तो नुकसान बिल्कुल नहीं हुआ था और बड़खेला में फ्लड से जो नुकसान हुआ था वो तो ज़मींदारों का हुआ था। तो गाइस आप लोग मेरे साथ मेरे पीछे देख सकते हो गाइस ये जो खंडर का व्यू जो आप लोग देख रहे हो ना गाइस, ये बिल्कुल पहले खंडर नहीं था, ये बिल्कुल ग्रेनरी था। यहाँ पर चावल का फसल थी और ये बिल्कुल हमवार खेत था। लेकिन क्या करें, लोग भी जो है ना दरिया से पंगा लेते हैं और दरिया का जो जगह होता है वो पकड़ते हैं और उसमें जो है ना खेत बनाते हैं। तो फिर उन लोगों का ये हशर होता है। तो चलो गाइस इससे तो हमारा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन गाइस ये जो है ना आप लोग देख सकते हो कि बहुत बड़ा नुकसान हो गया है यार गाइस। और ये जो है ना ये व्यू आप लोग मेरे साथ देख सकते हो, ठीक है गाइस, कि ये जो है ना बाडवान का व्यू है गाइस। मेरे पीछे ये व्यू देख सकते हो कितना फैंटास्टिक। ये जो है ना ये बड़खेला का अच्छा जगह था टूरिस्ट के लिए। यहाँ पर ये जो है ना बड़खेला बाजार से तकरीबन 1-2 किलोमीटर दूर है। वो जो बिल्डिंग आप लोगों को नजर आती है ये बड़खेला बाजार है। तो गाइस अभी जो है ना मैं सड़क की इस साइड पे जाता हूँ। तो गाइस जैसा कि आप लोग मेरे साथ मेरे पीछे ये भी देख सकते हो, ठीक है गाइस, ये भी चावल का खेत था और ये भी जो है ना सारा बर्बाद हो चुका है, गर्क हो चुका है फ्लड की वजह से। तो जितना हो सके गाइस आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन भी जरूर प्रेस कीजिए। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को पूरा इन तक देखिए। तो चलो गाइस सी यू नेक्स्ट टाइम, अगली व्लॉग में मिलते हैं। और गाइस आप लोग मेरे पीछे जो देख सकते हो, ठीक है, ये मेरा मोटरसाइकिल है, मैं इस पे जो है ना व्लॉग बनाता हूँ। तो चलो गाइस आप लोग इन तक एंजॉय करें और वीडियो को जो है ना फुल वॉच करें। तो ओके गाइस सी यू नेक्स्ट टाइम।